अच्छा जी, गाड़ी है जी होंडा सिटी और इसमें आप देख सकते हैं कि ये हमारी जो लेटर पोर्ट है ये वाला, जिसके अंदर आप अपना चार्जिंग सिस्टम लगा सकते हैं। और आपका जो टेप रिकॉर्डर वगैरह नहीं चाह रहा तो उसको हमने अगर ठीक करेंगे तो क्या करेंगे कि सबसे पहले ये नीचे पेच लगा है, इसको मैंने खोल लिया और उसके बाद इसको यूँ खींचेंगे तो ये इसकी नाप सारी बाहर आ जाएंगी ऐसे। चीज़ें ना गिरे बड़ा कुछ है इसमें सेट है। उसके बाद जी टेस्टर दें ज़रा, ये नीचे लगाओ। इसका ये जो BCM है, BCM की पहली 2 लाइनों में जो दूसरी लाइन का 1 2 3 चौथा फ्यूज़ है जो कि 15 एम्पेयर का होता है। नोज प्लास लाओ। ये इसकी ये जो दूसरी लाइन है, लाइन का 1 2 3 और ये चौथा फ्यूज़ ये, हाँ जी, ये जो 15 एम्पेयर का है ये फ्यूज़ है। इसको हमने कैसे सॉर्ट आउट किया जी, ये देखेंगे टेस्टर एक साइड मैंने लगाया है तो ये ऑन हो रहा है, जबकि दूसरी साइड में लगा रहा हूँ तो ये ऑन नहीं हो रहा। तो जी फ्यूज़ हमने निकाल दिया और ये दूसरा फ्यूज़ हम लगाने लगे। फ्यूज़ लगाने के बाद जी इसको हम टेस्टर से चेक करेंगे और चेक करने के लिए टेस्टर को दोनों साइड पे जब लगाएंगे तो इसमें लाइटें आ रही हैं तो इसका मतलब हो गया कि ये हमारा फ्यूज़ अब ठीक है और हमारी चीज़ जो बंद हुई थी वो अब ऑन हो जाएगी।